उन सभी सरकारी भूमियों को चिन्हित किया गया है जिन पर अवैध कब्जा कर पक्का या अस्थायी निर्माण कर लिया गया है। विशेष रूप से जिन श्रेणियों की जमीनों पर कार्रवाई होगी उन्हें प्रशासन ने अलग अलग वर्गों में चिन्हित किया है। सबसे पहले गैर मजरूआ आम भूमि को अतिक्रमण मुक्त कराने पर जोर दिया गया है। यह वह भूमि होती है जो पूरे गांव के सामूहिक उपयोग के लिए आरक्षित रहती है। इसमें खेल के मैदान, सार्वजनिक पोखर, तालाब, शमशान घाट, कब्रिस्तान, स्कूल की जमीन, पंचायत भवन के आसपास की भूमि, सार्वजनिक रास्ते और गलियां शामिल है। सरकार का मानना है कि गैर मजरूआ आम भूमि पर कब्जा पूरे गांव के अधिकारों का हनन है, इसलिए इसमें किसी भी प्रकार की ढील नहीं दी जाएगी। दूसरी बड़ी